एक तपते रेगिस्तान से गुजर रहा किसान प्यास से बेहाल था। तभी एक हरा तोता उसके पास आया और बोला, मेरे पीछे आओ। किसान हैरान होकर तोते के पीछे चल पड़ा। तोता उसे रेत के टीले के पीछे ले गया, जहां एक छोटा सा पानी का कुंड था। किसान ने पानी पिया और राहत की सांस ली। अचानक एक जंगली लोमड़ी उन पर झपटी, लेकिन तोते ने जोर से चीख मारकर उसे भगा दिया। किसान ने तोते को गोद में उठाकर कहा, तुमने मेरी जान बचाई, अब हम हमेशा दोस्त रहेंगे। रेगिस्तान में मनुष्य और पक्षी की ये दोस्ती सबके लिए मिसाल बन गई।